ये बेनाड्रिल सिरप जो एक ढक्कन सुबह शाम लेना है। सभी प्रकार की खांसी में, कफ खांसी या सूखी खांसी में इसका उपयोग किया जाता है। इसे एक ढक्कन रोज़ सुबह शाम लेना है, 3 टाइम भी ले सकते हैं। ये 10 साल से ऊपर बच्चों के लिए है। बहुत ही अच्छी कंपनी का ये सिरप है, बेनाड्रिल सिरप।